हेलो दोस्तों, तो मैं आज आया हूँ फाइनली जंगल की ओर। जंगल में मैं कुछ ढूंढने के लिए आया हूँ। देखते हैं मिलते हैं कि नहीं। बने रहिएगा इस वीडियो में, देखते हैं ढूंढते हैं। मिल जाए तो अच्छी बात है, बने रहिएगा इस वीडियो में। देखिए, चलो ढूंढने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कि हमें मिल पाता है कि नहीं। बने रहिएगा इस वीडियो में, देखते रहिएगा। और हम ढूंढने के लिए लगातार प्रयास करते हुए, बहुत देर हो गई हमको ढूंढते ढूंढते, फाइनली कुछ मिल नहीं रहा है। तो चलो देखते हैं, बने रहते हैं अभी और ढूंढने की कोशिश करते हैं। दरअसल मैं जंगल आया हूँ आज मशरूम ढूंढने के लिए, और मशरूम छोड़ो, कुत्ता कगरमुत्ता भी नहीं मिल रहा है। हम अपने घर से बहुत दूर तक आ चुके हैं और हमें अभी तक कुछ मिला नहीं है। एक भी मशरूम नहीं मिली है और शायद ना मिलेगी। हम बहुत दूर आ चुके हैं घर से, इसलिए अभी बैक टू होम।